हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, इस बदलते मौसम की वजह से बहुत से लोग सर्दी खांसी से परेशान हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप परेशान नहीं होइए। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि आपकी यह सर्दी खांसी 2 से 3 दिनों में कैसे छूमंतर हो जाएगी। फ्रेंड्स, खांसी की समस्या भी अपने में एक बड़ी समस्या है। फ्रेंड्स, अगर इस खांसी का इलाज सही समय पर नहीं किया जाए तो यह दमा का भी रूप ले सकती हैं। फ्रेंड्स, आप बिना लापरवाही किए अपनी खांसी का उपचार करें। फ्रेंड्स, हमारे द्वारा बताए गए इस काढ़े को बनाएं और अपनी पुरानी से पुरानी खांसी से छुटकारा पाएं। फ्रेंड्स, सबसे पहले अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें ताकि हमारा आने वाला नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स, चलिए आपका समय न लेते हुए मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूं। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं यह पानी है और फ्रेंड्स यह है आपका लौंग। फ्रेंड्स, इस काढ़े को बनाने के लिए बस आपको 2 ही सामग्री की आवश्यकता है। फ्रेंड्स, इस लौंग में से आप 3 से 4 लौंग को इस पानी में डाल लें, जैसा कि आप देख रहे हैं। फ्रेंड्स, अब इसको गैस ऑन कर इसे कुछ देर तक गर्म करें। गर्म करने के बाद आपका पानी कुछ इस प्रकार दिखेगा। फ्रेंड्स, मैंने पहले से ही गर्म करके रखा है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, उसके बाद इस पानी को आप थोड़ा ठंडा करने के लिए छोड़ दें। आपको जब पीने लायक यह पानी ठंडा हो जाए तब आप इसे पिए। फ्रेंड्स, यह थोड़ा कड़वा होगा पीने में, लेकिन असरदार भी होगा। फ्रेंड्स, इसमें जो लौंग है उसे भी आप खा जाएं। फ्रेंड्स, आप 3 से 4 दिनों में अपनी खांसी से छुटकारा पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज की जानकारी हमारी यहीं तक है। फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।